तो भाई लोग, आज मैं सुना रहा हूँ अपनी बुलेट का साउंड कि कैसा आता है। ठीक है, तो ये है अपनी बुलेट। इसका साइलेंसर आपको बताता हूँ। शॉर्ट बॉटल है, इसका जैसा भी साउंड आए आप चेक करना। शॉर्ट बॉटल साइलेंसर है और आवाज़ आप चेक करना कि कैसी आ रही है। आता है सेल्फ स्टार्टेड नहीं है, ये होंगी किक से चालू। लेट्स गो, चेक करो साउंड, एकदम धुक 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 करती है। अब चेक करो, अब इसका थ्रॉट दूंगा। ठीक है, सुन लिए ये साउंड।